एक खामोश वादी में ऊंचे पहाड़ों से घिरा हुआ एक पुरस्कार बाम्बो का जंगल था। इस जंगल के बारे में गांव वाले अजीब और गरीब कहानियां सुनाते थे, जहां कम लोग ही जाने की हिम्मत करते थे। उन गांव वालों में एक लड़का था जिसका नाम कीतो था। कीतो हमेशा अपनी दादी से जंगल के राजों के बारे में कहानियां सुनकर हैरान रहता था। एक दिन तजस्सुस से भरपूर कीतो ने फैसला किया कि वो खुद इस जंगल को देखेगा। इसके दिल में ये सवाल था, क्या वाकई बाम्बो दरख्त सरगोशियां करते हैं? क्या जंगल में जादुई मखलूकात हैं? एक छोटी सी लालटेन और अपने हौसले के साथ वो घने सब्ज जंगल की तरफ रवाना हुआ। जैसे जैसे कीतो जंगल में आगे बढ़ता गया, उसे माहौल में तब्दीली महसूस हुई। हवा ठंडी थी, हवा में नरमी थी और बाम्बो के दरख्तों में जिंदगी की हल्की सी सरगोशी सुनाई दे रही थी। जब वो मजीद आगे बढ़ा तो इसे एक पुराना पथरीला रास्ता नजर आया जो गिरे हुए बाम्बो के पत्तों में छुपा हुआ था। ये रास्ता इसे एक छोटी सी रोशन जगह तक ले गया जो उसने कभी नहीं देखी थी। इस जगह के बीच में एक बहुत बड़ा चमकता हुआ बाम्बो का दरख्त खड़ा था। इसकी छाल हल्की रोशनी से चमक रही थी और उसके नीचे जमीन पर कुछ नक्शो निगार खुदे हुए थे। कीतो झुक कर उन्हें पढ़ने की कोशिश करने लगा, लेकिन ये निशानियां उसके लिए अनजान थीं। जैसे ही वो वापस जाने का सोच रहा था, इसे दरख्त के नीचे एक छोटा सा सुराख नजर आया जो इतना बड़ा था कि वो इसमें से गुजर सकता था। बगैर किसी हिचकिचाहट के कीतो इस सुराख से अंदर गया और खुद को एक जादुई ज़ेरे ज़मीन दुनिया में पाया। दीवारें चमकदार पौधों से ढकी हुई थी और छोटी मखलूकात चारों तरफ अलिफा रही थी जो पूरे कमरे को रोशन कर रही थी। इस जादुई जगह के बीच में एक सुनहरा संदूक रखा था। दिल की धड़कन तेज करते हुए कीतो ने संदूक खोला, लेकिन इसमें खजाना नहीं था बल्कि एक पुराना तुमार पड़ा था। तुमार में बाम्बो के जंगल का राज दर्ज था। ये जंगल वादी की जिंदगी का दिल था। ये जमीन की खुशहाली से जड़ा हुआ था और जो कोई भी इसकी गहराइयों में दाखिल होता, उसे इस जंगल की हिफाजत का फर्ज सौंपा जाता था। कीतो ने समझा कि इसका सफर खजाने की तलाश के बारे में नहीं था, बल्कि कुदरत के तवाज़ुन की अहमियत को जानने के बारे में था। वो गांव वापस आया और उसने अहद किया कि वो बाम्बो के जंगल और उसके जादुई राज की हिफाजत करेगा ताकि आने वाली नस्लें भी इसका ख्याल रखें।